महिलाओं के लिए टीवीएस ने लॉन्च की 110 सीसी इंजन से लैस नई स्कूटी जैस्ट। भारत की तीसरी दो पहिया निर्माता कंपनी टीवीएस मोटर्स ने महिलाओं के लिए ऑल न्यू स्कूटी जैस्ट 110 को भारत में लॉन्च कर दिया है। इस नए मॉडल के मैट पर्पल कलर को 49,211 रुपये कीमत में बिक्री के लिए उपलब्ध किया जाएगा। नई स्कूटी जैस्ट भारतीय बाजार में होंडा एक्टिवा, सुजुकी लैट्स, हीरो प्लेजर और यामाहा रेजेट को कड़ी टक्कर देगी। नई स्कूटी जैस्ट में 109.7 सीसी का सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इंजन लगा है, जो 7500 आरपीएम पर 7.8 बीएचपी की पावर व 8.4 एनएम का टॉर्क पैदा करता है। इसके फ्रंट में एक 10 एमएम साइज की ड्रम ब्रेक्स लगाई गई है, वहीं रियर में 130 एमएम साइज का ड्रम यूनिट लगा है। आरामदायक सफ़र के लिए इसमें फ्रंट में टेलीस्कोपिक फ्रंट फार्कर्स व रियर में मोनोशॉक दिया गया है। इस नई स्कूटी में 19 लीटर की सीट स्टोरेज की गई है, जिसमें आप हेलमेट को आसानी से रख सकते हैं। इसमें लंबे सफ़र के दौरान फ़ोन को चार्ज करने के लिए यूएसबी चार्जर भी दिया गया है। डे टाइम रनिंग लाइट्स के साथ इसमें ड्यूअल टोन कलर की सिल्वर इंटीरियर पैनल्स व जैस्ट 110 का 3D लोगो दिया गया है, जो नई स्कूटी की तरफ लोगों को आकर्षित करता है।